हेलो गाइज, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हेल्थ योर मेडिसिन। गाइज, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मोन्टेरा एलसी टैबलेट के बारे में, जो कि यह एंटी एलर्जी टैबलेट है। नाक से पानी आना, बहुत ज़्यादा सर्दी होना, और हम बात करेंगे किस किस प्रॉब्लम में हम इसे यूज कर सकते हैं, क्या इसकी प्राइस है, कैसे यूज करना है, क्या इसका साइड इफेक्ट है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यह मोन्टेरा एलसी टैबलेट सिप्ला कंपनी की आती है। इसका मार्केट प्राइस 336 रुपये 44 पैसे है। दोस्तों, यह आपको मार्केट में कहीं भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगी और यह 15 गोली का स्ट्रिप आता है। चलिए अब हम बात करते हैं इसके कंटेंट के बारे में। मोन्टेलू का सोडियम 10 mg और लिवोसिट्रीजिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg मिला हुआ है। दोस्तों, मोन्टेरा एलसी टैबलेट जो कि यह एंटी एलर्जी की बहुत अच्छी टैबलेट है और इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट है और जल्द ही काम करता है और यह आपको कुछ ही देरों में आराम दिला देगा। चलिए अब हम बात करते हैं किन किन प्रॉब्लम में आप इसे ले सकते हैं। पहला, अगर आपको बहुत ज़्यादा छींक आता हो तो उसके लिए यह बेस्ट है। दूसरा, अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी है तो दोस्तों इसके लिए बेस्ट है। तीसरा, तो दोस्तों कई बार लोगों के नाक से पानी गिरने लगता है तो उसके लिए भी बहुत कारगर है। चौथा, अगर दोस्तों किसी भी बॉडी में खुजली इचिंग हो तो उसमें भी इस टैबलेट का यूज कर सकते हैं, क्योंकि खुजली भी एक तरह की एलर्जी है तो उसमें भी इसको यूज कर सकते हैं। पांचवा, दोस्तों सीने में जो जकड़न हो जाती है, खांसी जो होती है बहुत ज़्यादा, उसमें भी इसे यूज कर सकते हैं। इन सभी प्रॉब्लम में मोन्टेरा एलसी टैबलेट बहुत ज़्यादा असरकारक मेडिसिन है। यह टैबलेट आपके सभी प्रॉब्लम जड़ से ख़त्म कर देगा। इस टैबलेट का रिजल्ट 99% अच्छा है। डॉक्टर भी बहुत ज़्यादा इसके मरीजों को प्रिस्क्राइब करते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम बात करेंगे इसके डोज के बारे में। पर डे का डोज एक टैबलेट 24 आवर का काम करता है। मतलब आप एक टैबलेट खाना खाने के बाद सोते वक्त लेना है, क्योंकि दोस्तों इस टैबलेट को लेने के बाद थोड़ी सी सुस्ती नींद सी आती है। 12 साल के कम बच्चे को इसे यूज ना करें और यूज करने से पहले डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इसका साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा नहीं है, लेकिन कोई केस हो सकता है। ड्राई माउथ, थकान और वोमिटिंग, वीकनेस इत्यादि हो सकता है।